ये है देखिए सेलेक्टर गियर बक्से का। और ये उस्ताद जी हमारे इधर चेहरा करे उस्ताद जी ऊपर। नहीं तुम चेहरा नहीं करवा। करो करो पर को करो यार। किस लिए करूं? एक बार दिखाओ किस काम के लिए होते हैं ये गियर के लिए होते हैं। ये क्या डाल रहे हैं आप? लोग लाइट जला लो तब दिखेगा। पूरा वैसे ही दिख रहे हैं। पेट्रोल है, पेट्रोल निकालिए उसमें से। वो ले गया था, वो दे गया। ये लेके गया था ना। वो तो कटा हुआ है? कटा हुआ। फिर भी तो ले गए, रखोगे तो वही। दूंगा तो भाई क्या दूंगा, नहीं दूंगा क्या नहीं क्या। पत्ती निकाल ली। ये क्या है? नहीं बना रहे क्या? ये क्या है? हाँ बोलो ना, बताओ ना, एक एक पार्ट बताओ यार। ये रहा न्यूट्रल पत्ती, इससे गाड़ी न्यूट्रल दिखाती है। ये वाले ये लगेगी यहाँ पे। लगा दिए? नहीं मिला मिला। दिखाइए। हो गई फिट। अभी हम जा रहे हैं गियर बक्सा फिट करने। देखिए भाई, जैसे ये हमारी गाड़ी है, ठीक है, ये हमारी खुशी है, ये हमारी गाड़ी कैसे भाई, हमारी गाड़ी है। और सिलिकॉन लिए हो?
फिर कौन लिए हो? आपके नहीं। देख रहा नहीं यार। हाँ देख रहा मैंने लिया। सोनू तो गाइस ये हो गया, देखो हमारा गियर बक्सा फिट पूरा। भाई, 3 बोर्ड दे देना यार लगा।